और हेलो गाइस। काफ़ी टाइम बाद आए हैं हम लोग वापस। तो आज हम क्या बनाने जा रहे हैं? आलू, प्याज, गोभी के पकोड़े। अच्छा। इसके लिए मैंने 2 आलू लिए, एक प्याज लिया, थोड़ी सी गोभी ली है। ठीक है। हम्म। और ये बेसन है, और ये चावल का आटा थोड़ा सा, और चाट मसाला, हल्दी, नमक, और ये लहसुन, अदरक और हरी मिर्च, और थोड़ी सी लाल मिर्च का पेस्ट है। अच्छा। अब मैं इसको पहले काट लेती हूँ। इसमें थोड़ा सा नमक मिलाते हैं। नमक और थोड़ा सा चाट मसाला। हो गया ये। अब क्या करना है? अगला क्या स्टेप है? अब मैं बेसन का घोल बना रही हूँ। इसमें 2 चम्मच चावल का आटा है। पकोड़े क्रिस्पी बनते हैं इससे। स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी हल्दी, अजवाइन थोड़ी सी। लाल मिर्च नहीं डाली? लाल मिर्च है ना, बनाया ना पेस्ट में। अच्छा, हाँ। अब ये पेस्ट मैं इसमें डाल दूंगी। किस किस का पेस्ट है ये? लाल मिर्च? अदरक, लहसुन और हरी मिर्च, अच्छा। लाल साबुत मिर्च आती है ना उसका। अच्छा। ठीक है। थोड़ा सा नींबू। चुटकी भर सोडा डाल दो। पानी डाल के पेस्ट बना लो। ज्यादा पतला भी नहीं करना है और ज्यादा थिक भी नहीं रखना, मीडियम रखना है। अच्छा, तो कंसिस्टेंसी अपने हिसाब से मतलब हाँ। मीडियम ही रख लो, बेटर है। तो ये तेल रख दिया है इधर गरम होने के लिए। तेल गरम हो गया। और इसमें डाल दिया।
या प्याज? तो ये हो गए फ्राई, गोल्डन ब्राउन टाइप हो गए एकदम मस्त से बढ़िया, एकदम करारे पकोड़े एकदम मस्त। और गोभी के पकोड़े। ये प्याज डाल रही है। हाँ, तो अब ये गोभी के भी हमारे जो रखे थे हमने डाले थे, वो भी एकदम देख सकते हैं आप कैसे एकदम गोल्डन ब्राउन होने को आए हैं। थोड़ी देर इसको और रखेंगे और फिर इसको निकाल के फिर परोस देंगे। चाय के साथ बहुत बढ़िया लगेंगे खाने में, गरम गरम चाय और पकोड़े। हाँ जी, तो अब आप देख रहे हैं कैसे एकदम लाल हो गए हैं पकोड़े हमारे, और इसको हम निकाल देंगे। ये हमारे ऑलमोस्ट हो गए पकोड़े तैयार। इस पर तो परोस के उसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला डाल के, हरी चटनी लाल सॉस के साथ, तो ये अब आपके हो गए हैं। देखिए कैसी एकदम प्लेटिंग हो गई है। गोभी प्याज और आलू के पकोड़े हैं ये, हरी चटनी और सॉस के साथ खाइएगा, और गरम गरम चाय साथ में हो तो शाम बन जाए आपकी। तो इसी के साथ अब ये वाला ब्लॉग ख़त्म करते हैं। तो अगर आपको अच्छा लगा प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और ज़रूर सब्सक्राइब करें। एंड सी यू देन, बाय बाय।